इसके पहले फीचर्स की बात करें तो ये लीस्ट पावर कंज्यूमिंग फैन है, यानी कि इसमें 65% तक की पावर सेविंग हो जाएगी आपकी एज कम्पेयर टू अ रेगुलर फैन। दूसरा फीचर ये है कि ये BLDC फैन रेगुलर फैन के कंपैरिजन में 3 गुना ज्यादा चलता है इन्वर्टर बैटरी पे। तीसरा फीचर ये है कि आपको रिमोट साथ में मिलेगा जिसे आप इसको कंट्रोल कर सकते हो। इस हेवेल्स एफिशिएंशिया नियो BLDC सीलिंग फैन के बॉक्स में आपको फैन मोटर, ब्लेड सेट, डाउन रॉड, कैनोपी सेट, शैकल किट एंड ट्विस्टेड वायर और गारंटी कार्ड भी मिल जाएगा। बात करें इसके वेट के बारे में तो इसका वेट 3 किलो 750 ग्राम्स है। वारंटी इसका 2 इयर्स का मिलता है। प्राइस इसका 3110 रुपीज है।